सो हे गाइस, दिस इज श्याम एंड यू वाचिंग टेक्निकल श्याम यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक छोटी सी जानकारी देने वाला हूं। आप प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना। आपके एम्पलीफायर में कभी भी अगर ये प्रॉब्लम आती है तो आप उसे सॉल्व कर पाएंगे। गाइस, हम लोगों को पता है जो बजट के अंदर अच्छा एम्पलीफायर आता है वो होता है 3055, जो कि काफ़ी लोग अफोर्ड कर पाते हैं और उसका साउंड भी अच्छा होता है, उसका जो ऐसा बजट होता है उसके हिसाब से। ठीक है, तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास है एक 3055 का बोर्ड। और गाइस इसके अंदर जो नॉर्मली प्रॉब्लम्स आती हैं वो क्या होता है मैं आपको लोगों को बता देता हूँ। गाइस इसके अंदर होता क्या है, हमारा एक चैनल तो सही से काम करता है लेकिन कहीं ना कहीं एक चैनल में कोई प्रॉब्लम आ जाती है जिस वजह से उसका जो साउंड है वो डम हो जाता है, मतलब कम हो जाता है, आवाज़ फटने लगती है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। सो दोस्तों, आज के क्वेश्चन के बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों, आज का जो क्वेश्चन है वो काफ़ी ज़्यादा आसान है और आप लोगों ने थोड़ा भी पढ़ा होगा या फिर जनरल नॉलेज के बारे में जानते होंगे तो आप इस क्वेश्चन का जवाब दे देंगे। गाइस, चांद पर जो पानी की खोज हुई थी वो कौन सी एजेंसी ने की थी? आप लोगों को एजेंसियों के नाम पता होंगे, उनमें से कोई एक एजेंसी है जिसने चांद के ऊपर पानी की खोज की थी, तो उसका कमेंट करके आपको नाम बताना है। ठीक है गाइस, अगर आवाज़ फटता है तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको सबसे पहले ट्रांजिस्टर चेक करने होंगे। मैं अभी सारा प्रोसेस बताऊंगा आपको क्या क्या करना है जिस वजह से आप जो है उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। गाइस, हमें पता है जो हमारा एम्पलीफायर बोर्ड होता है वो 3 से 4 सेक्शन में डिवाइड होता है। गाइस, अगर डबल चैनल का हमारा एम्पलीफायर बोर्ड है तो उसमें पहले तो 2 चैनल डिवाइड होंगे आपस में। ठीक है, सो गाइस यहाँ पे आप लोगों को मैं बोर्ड दिखा देता हूँ। गाइस इसका देखिए, जो फर्स्ट एम्पलीफाइंग सेक्शन है वो ये है, सेकंड ये है। ठीक है, और जो ये फ्रंट में आप लोगों को दिख रहा है ये गाइज ये भी 2 पार्ट में डिवाइड है। ठीक है, एक ये बेस ट्रेबल का सेक्शन ये है, एक बेस ट्रेबल का सेक्शन ये है, दोनों चैनल की है। ठीक है, उसके बाद गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो एरिया है वो पावर सप्लाई सेक्शन है। ठीक है, तो इसके अंदर कुछ ऐसे सेक्शन डिवाइड किए जाते हैं। अब गाइज हमारा जो साउंड होता है वो कहाँ से निकलता है? सबसे पहले जो हम इनपुट देते हैं वो बेस ट्रेबल सर्किट में देते हैं। बेस ट्रेबल सर्किट उसे फिल्टर करके हमारे एम्पलीफायर पार्ट में भेजता है, तब जाकर के वो एम्पलीफाइंग करके स्पीकर में भेजा जाता है। ठीक है, तो गाइस सबसे पहले जो प्रॉब्लम होती है साउंड की वो कहाँ से स्टार्ट होगी? वो स्टार्ट होगी बेस ट्रेबल सर्किट से। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा गाइस, यहाँ पे 2 कैपेसिटर्स होते हैं जिनकी टांगों को लंबा करके उसको एम्पलीफायर सर्किट से जोड़ा जाता है। ठीक है, अगर मैं आप लोगों को दिखा पाऊँ तो गाइस ये देखिए, ये वाला एक कैपेसिटर है, देखिए मैं अभी दिखाता हूँ। गाइस ये वाला कैपेसिटर है, ठीक है, इसके देखिए टांगों को लंबा करके बेस ट्रेबल सर्किट से जोड़ा गया है। और गाइस यहाँ पे एक और कैपेसिटर है, ये वाला कैपेसिटर है। ठीक है, तो इसका भी जो टांग है एम्पलीफायर सर्किट से लंबा करके बेस ट्रेबल में जोड़ा गया है। ठीक है, तो ये दोनों कैपेसिटर क्या काम करते हैं, इसकी ऑडियो को एम्पलीफायर में भेजते हैं, यहाँ से इसकी ऑडियो को इस एम्पलीफायर सर्किट में भेजते हैं। तो क्या होता है गाइस, कहीं ना कहीं जब प्रॉब्लम होती है तो हमें क्या चेक करना है, कौन से एरिया में प्रॉब्लम है। अगर एम्पलीफायरिंग सेक्शन में प्रॉब्लम होगा तो हम डायरेक्ट जब इनपुट देंगे एम्पलीफायर के इस कैपेसिटर में तो काम नहीं करेगा। और इस पार्ट में अगर दिक्कत नहीं होगी, जो हमारा एम्पलीफाइंग का सेक्शन है, अगर वहाँ दिक्कत नहीं होगी और वहाँ आप डायरेक्ट इनपुट देते हो तो साउंड जो है वो बिल्कुल सही से काम करने लगेगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको चेक करना है प्रॉब्लम कौन से पार्ट में है, बेस ट्रेबल वाले पार्ट में है या फिर हमारा जो एम्पलीफायर वाला सेक्शन है उसके अंदर है। ठीक है गाइज, जब आपको पता चल जाएगा और आप डायरेक्ट इन दोनों कैपेसिटर पे इनपुट देते हो तो अगर आपके एम्पलीफायर सेक्शन में प्रॉब्लम होगी तो आपका फिर भी काम नहीं करेगा। ठीक है, अगर गाइज आपके एम्पलीफायर सेक्शन में प्रॉब्लम नहीं होगी तो आपका जो इनपुट, अगर आप इन दोनों कैपेसिटर पे जो भी आप इनपुट दोगे वो काम करने लगेगा, साउंड अच्छा आने लगेगा। ठीक है, तो इस जरिए आप पता कर सकते हो कहाँ दिक्कत है। अगर गाइज बेस ट्रेबल बोर्ड में दिक्कत है तो आपको क्या करना है, इसके अंदर सबसे पहले सारे कंपोनेंट्स को हिला करके देखना है कहीं किसी कंपोनेंट्स का सोल्डरिंग जो है वो निकला हुआ तो नहीं है। अगर निकला हुआ होगा, अगर आप उसे हिलाओगे तो वहाँ पे साउंड पता चल जाएगा। आपको एम्पलीफायर को ऑन रखना है इनपुट दे करके और आपको सारे कंपोनेंट्स को हिलाना है धीरे धीरे। अगर कहीं भी टच करने से आपका जो साउंड है वो आने लगता है तो आप समझ जाना कोई ना कोई कंपोनेंट्स ढीला है। ठीक है, तो आपको चेक कर लेना है कौन सा कंपोनेंट्स ढीला है। अगर कोई कंपोनेंट ढीला नहीं है तो फिर जाकर के आपके इसके जो ट्रांजिस्टर है और कैपेसिटर है उन्हें चेक करना है। ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर इसके अंदर कुछ है नहीं। और गाइज यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर है वही ज़्यादातर ख़राब हो सकते हैं अगर बेस ट्रेबल बोर्ड में प्रॉब्लम है तो, बाकी कुछ भी नहीं है। अगर एम्पलीफायर सेक्शन में प्रॉब्लम है तो इसके अंदर जो मेन पार्ट्स हैं जैसे कि हमारे ये ट्रांजिस्टर्स हैं उनको चेक कर लेना है और या फिर बड़े वाले ट्रांजिस्टर को, बस।
अगर आप ये प्रोसेस अपनाओगे तो आपका एम्पलीफायर के अंदर जो प्रॉब्लम आ रहा है वो सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, सो गाइस उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार लाइक जरूर कर देना, और चैनल पे पहली बार आया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इतना डीपली मुझे नहीं लगता कोई बताता होगा, और बताने में कोई कमी रह गई हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके जरूर बताना। सो गाइस मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।